सो हाय गाइस एंड वेलकम बैक वंस अगेन टू द सेशन ऑफ पीआईबी 247। मैं हूं मनीष मिश्रा एंड इन टुडेस सेशन एज यूजुअली वी आर गोइंग टू डिस्कस सम मोर क्वेश्चंस फ्रॉम द पीआईबी न्यूज व्हिच आर रेलेवेंट फॉर द ईएसआई सेक्शन ऑफ आरबीआई ग्रेड बी एंड नाबार्ड। एंड गाइस टुडे वी आर स्टार्टिंग विद द न्यू मंथ दैट इज द मंथ ऑफ मे एंड इट्स फर्स्ट डे ऑफ मे 2021 और इसके बारे में और इससे रिलेटेड हम पीआईबी के न्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। ऑलराइट, so let's begin with the session, but before we begin, if you are coming here for the first time, do subscribe to our channel and press this bell icon so that you can receive all the latest notifications regarding all the videos. Let's begin with the very first question, which is about GNCTD Amendment Act of 2021, which has came into force from April 2021. It gives primacy to the Lieutenant Governor over the elected government in the city. In fact, इसमें ये लिखा है हुआ है इस अमेंडमेंट एक्ट में दैट द गवर्नमेंट इन दिल्ली मींस द लेफ्टिनेंट गवर्नर। जीएनसीटीडी ऑफ दिल्ली अमेंडमेंट एक्ट 2021 अमेंड्स द सेक्शन ऑफ विच एक्ट। इससे पहले कौन सा एक्ट था जिसको अमेंड किया गया है, जिसके सेक्शंस को अमेंड किया गया है। सो एंड क्वेश्चन नंबर टू इज ऑल्सो बेस्ड ऑन दिस न्यूज एंड नाउ लेट्स डिस्कस दिस न्यूज फर्स्ट। सो दिस इज अ न्यू एक्ट, गवर्नमेंट ऑफ एनसीटी ऑफ दिल्ली अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2021। आपने ऑब्वियसली इसके बारे में पहले भी सुना होगा, काफी ज्यादा ये न्यूज में था, काफी ज्यादा चर्चों में था। आम आदमी पार्टी जो कि इलेक्टेड गवर्नमेंट चला रही है दिल्ली में, उसने काफी ज्यादा इसका विरोध किया था। द इलेक्टेड गवर्नमेंट इन न्यू दिल्ली ऑफ आप पार्टी हैज अपोज्ड दिस अमेंडमेंट एक्ट ऑलरेडी जब ये इंट्रोड्यूस हुआ था इन द राज्यसभा और द लोकसभा। सो द गवर्नमेंट ऑफ एनसीटी ऑफ दिल्ली अमेंडमेंट एक्ट 2021 हैज बीन पास्ड नाउ, इसको असेंट दे दिया गया है बाय द प्रेसिडेंट। And the objective, guys, of this act is to make it more relevant to the needs of the capital. जो हमारे capital की needs हैं, उसको ज़्यादा उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। To further define the responsibilities of the elected government and the lieutenant governor, and also to create a harmonious relationship between the legislature and the executive. Executive here means the lieutenant governor, and legislature means the elected government, or you can say the Vidhan Sabha of Delhi. And talking about the other important features of this act, so it amended the sections 21, 24, 33 and 44 of the 1991 act. And remember, this amendment act amends the provisions of 1991 act. And just remember the name, number of the sections. In sections ki detail mein jaane ki aapko zarurat nahi hai. We don't have to go into details of these sections. All right. And this act states that the government in the national capital territory of Delhi means the lieutenant governor of Delhi. मतलब दिल्ली के अंदर जो सरकार है वो lieutenant governor ही होगी। That means जो elected government है, जो हम election में चुनते हैं, उसका कोई मतलब नहीं है। जो lieutenant governor जो कि central government द्वारा चुना जाएगा, which has been nominated by the central government will have all the powers in Delhi now. He or she will be known as government in the Delhi now. It gives discretionary powers to the LG even in those matters where the legislative assembly of Delhi is empowered to make laws. ऐसे laws अब दिल्ली में आप सबको पता होगा, in Delhi already there were some subjects that were out of the context of the legislative assembly of Delhi, out of the power of the legislative assembly of Delhi, like land and police land. ये सारी जो चीजें हैं ये already दिल्ली का जो legislative assembly है इस पे इन matters पे decision नहीं ले सकता था, but now after the implementation of this act, the LG will have all the powers in all the matters where the legislative assembly of Delhi was empowered to make laws. All right, इसका मतलब ये है कि जो legislative assembly है दिल्ली की, उसकी powers को काफी ज्यादा कम कर दिया गया है, काफी ज्यादा बहुत ज्यादा कम कर दिया गया है as compared to the previous. Now it seeks to ensure that the LG is necessarily granted an opportunity to give her or his opinion before any decision taken by the Council of Ministers is implemented. कोई भी decision अगर Council of Ministers implement करेगा तो उसके लिए LG के permission, LG की opinion लेना जरूरी होगा. And it also bars the assembly or its committees from making rules to take up matters concerning day-to-day administration or to conduct inquiries in relation to administrative decision. Administrative decisions से related भी अगर कोई inquiry होगी उसमें भी LG से ओपिनियन लेना, LG की परमिशन लेना जरूरी होगा बाय द इलेक्टेड गवर्नमेंट। सो बेसिकली जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसके हाथ बिल्कुल काट दिए गए हैं, और इसका काफी ज्यादा अपोज किया था आम आदमी पार्टी ने, और इन्होंने ये बोला था कि यस दिस एक्ट इज कंप्लीटली अनकॉन्स्टिट्यूशनल,
बट ऑफ कोर्स सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ तो कहना था अपने बचाव में, तो उन्होंने ये बोला कि दिल्ली की जो गवर्नेंस है उसको और ज्यादा एफिशिएंट बनाने के लिए, टू मेक द गवर्नेंस ऑफ दिल्ली मोर एफिशिएंट, वी आर अमेंडिंग द 1991 एक्ट एंड गिविंग ऑल द पावर्स टू द एलजी। सो जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उनका ये कहना था, बट ऑफ कोर्स ये इसका इसमें सच्चाई कितनी है ये आपको भी पता है और मेरे को भी पता है। सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट क्वेश्चन नंबर वन, अमेंड्स द सेक्शन ऑफ डैश एक्ट। सो दिस वॉज 1991 एक्ट दैट वॉज अमेंडेड थ्रू दिस जीएनसीटीडी अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2021। विच ऑफ द फॉलोइंग सेक्शंस ऑफ द एनसीटी दिल्ली एक्ट 1991 हैज बीन अमेंडेड इन द गवर्नमेंट ऑफ एनसीटी ऑफ दिल्ली अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2021। सो दिस शुड बी हैज नॉट बीन अमेंडेड, मार्क द करेक्शन, हैज नॉट बीन अमेंडेड। सो सेक्शन 21, 24, 33 एंड 44 वर अमेंडेड, नॉट सेक्शन 58। सो देयरफॉर द करेक्ट आंसर शुड बी व्हाट गाइस, ऑप्शन सी। सेक्शन 58 जैसा कोई सेक्शन अमेंड नहीं किया गया है। 21, 24, 33 और 44, 21, 24, 33 एंड 44, दीज सेक्शंस हैव बीन अमेंडेड अंडर द जीएनसीटीडी अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 2021। एंड नाउ लेट्स मूव अहेड टू क्वेश्चन नंबर थ्री, विच इज अबाउट द सिप्री रिपोर्ट। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अमंग द फाइव बिगेस्ट स्पेंडर्स ऑफ ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर इन 2020 अकॉर्डिंग टू सिप्री। एंड वॉट इज सिप्री? इट्स स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट। रिमेंबर दिस, स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट विच इज ऑफकोर्स लोकेटेड इन स्टॉकहोम, जो कि कहाँ पे है, स्टॉकहोम में, एंड दिस इज इन स्वीडन। एंड रिमेंबर इट वॉज एस्टैब्लिश इन द ईयर 1966 एंड इट प्रोवाइड्स ऑल द डेटा एंड रिकमेंडेशंस ऑफ रिगार्डिंग द आर्मी, रिगार्डिंग द मिलिट्री ट्रेड, रिगार्डिंग द मिलिट्री एक्सपेंडिचर एंड अदर रिगार्डिंग द मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट्स अक्रॉस द नेशंस। सो सिप्री हैज रिलीज्ड इट्स रिपोर्ट ऑन ट्रेंड्स इन ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर इन द ईयर 2020। एंड गाइज, अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट, द फाइव बिगेस्ट स्पेंडर्स इन द ईयर 2020 वर यूनाइटेड स्टेट्स, चाइना, इंडिया, रशिया एंड यूनाइटेड किंगडम। जनरली यही पांच रहते हैं हमेशा ही, यूनाइटेड स्टेट्स, चाइना, इंडिया, रशिया एंड यूनाइटेड किंगडम, यही पांच देश हैं जो सबसे ज्यादा खर्च करते हैं ऑन द मिलिट्री। एंड रिमेंबर दीज फाइव स्पेंडर्स अकाउंटेड फॉर 62% फॉर ऑफ ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर। पूरी दुनिया में जितना भी मिलिट्री एक्सपेंडिचर हुआ है उसका 62% जो है केवल इन पांच देशों ने किया है, दैट इज यूएसए, चाइना, इंडिया, रशिया एंड यूनाइटेड किंगडम। एंड ऑल्सो द वर्ल्ड्स टॉप मिलिट्री स्पेंडर्स सॉ देयर मिलिट्री स्पेंडिंग गो अप कंपेयर टू द ईयर 2019 इवन ड्यूरिंग अ पैंडेमिक ईयर। पिछले साल पूरा का पूरा 2020 पैंडेमिक में बीता है, उसके बावजूद 2020 में 2019 से ज्यादा खर्चा हुआ है ऑन द मिलिट्री। सो दिस इज क्वाइट स्ट्रेंज। एंड द यूएस स्पेंट अ टोटल ऑफ 778 बिलियन डॉलर्स, चाइना स्पेंट 252 बिलियन डॉलर्स एंड इंडियाज मिलिट्री एक्सपेंडिचर वॉज 72.9 बिलियन डॉलर्स। जबकि पैंडेमिक चल रहा था लास्ट ईयर, उसके बावजूद हमारे दुनिया में मिलिट्री का जो एक्सपेंडिचर था वो इंक्रीज हुआ था एज कम्पेयर टू द प्रीवियस ईयर ऑफ 2019। इन टोटल द ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर रोज टू 1981 बिलियन डॉलर, विच इज एन इंक्रीज ऑफ 2.6% इन रियल टर्म्स फ्रॉम द ईयर 2019। 2019 से 2.6% इंक्रीज हो गया। सो दिस इज क्वाइट स्ट्रेंज एंड क्वाइट सरप्राइजिंग कि डिस्पाइट पैंडमिक ईयर द ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर हैज बीन इंक्रीज, बट दिस इज द ट्रूथ। एंड नाउ लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अमंग द फाइव बिगेस्ट स्पेंडर्स। सो इट्स यूएसए, चाइना, इंडिया, यूके एंड रशिया। इसराइल इज नॉट वन ऑफ देम, सो देयरफॉर द करेक्ट आंसर शुड बी व्हाट गाइस, ऑप्शन डी, इसराइल। एंड नाउ लेट्स मूव अहेड टू क्वेश्चन नंबर फोर, द मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस विच इज हेडेड बाय निर्मला सीतारमन हैज डिसाइडेड टू प्रोवाइड एन एडिशनल अमाउंट ऑफ अप टू रूपीज 15,000 crores टू स्टेट्स अंडर द स्कीम ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंस टू स्टेट्स फॉर कैपिटल एक्सपेंडिचर। दिस वॉज अनाउंसड इन द आत्मनिर्भर पैकेज। ये आत्मनिर्भर पैकेज में स्कीम अनाउंस हुई थी और 2020-21 फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2020-21 12,000 crores वर एलोकेटेड, बट नाउ फॉर द अपकमिंग ईयर, दैट इज फॉर दिस फाइनेंशियल ईयर 2021-22 रुपीज 15,000 crores हैज बीन एलोकेटेड। नाउ द क्वेश्चन इज विच टाइप ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंस इज दिस, इज इट अ लोन फॉर सम पीरियड और इज इट अ फाइनेंशियल हेल्प। सो लेट्स डिस्कस अबाउट दिस न्यूज फर्स्ट। सो एज आई टोल्ड यू, 15,000 crore rupees has been allocated under the scheme of financial assistance to states for capital expenditure. And the fund, this 15,000 crore guys will go for new and ongoing capital project for long term benefit to the states. Capital projects में ही खर्चा होना चाहिए, इधर उधर खर्चा नहीं कर सकते आप. And for set,
सेटिंग अप ऑफ सेटलिंग द पेंडिंग बिल्स इन द ऑनगोइंग कैपिटल प्रोजेक्ट्स। अगर कोई ऑनगोइंग कैपिटल प्रोजेक्ट है उसमें अगर किसी स्टेट का, किसी राज्य सरकार का कोई बिल पेंडिंग है तो उसको आप सेटल कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ दिस अमाउंट। सो रिमेंबर द डुअल ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस फंड। नंबर वन इज फॉर, इट इज फॉर न्यू एंड ऑनगोइंग कैपिटल प्रोजेक्ट्स फॉर लॉन्ग टर्म बेनिफिट टू द स्टेट्स, एंड नंबर टू इज फॉर सेटलिंग द पेंडिंग बिल्स इन द ऑनगोइंग कैपिटल प्रोजेक्ट्स। ऑलराइट, एंड रिमेंबर इट इज एन इंटरेस्ट फ्री लोन फॉर द 50 इयर्स। 50 साल का इंटरेस्ट फ्री लोन है, ये कोई फाइनेंशियल हेल्प नहीं है। एंड रिमेंबर ये इंटरेस्ट फ्री लोन तो है लेकिन बहुत लंबे पीरियड के लिए है, 50 साल के लिए। एंड फॉर दिस, फॉर द प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर ₹12,000 crore वॉज एलोकेटेड अंडर दिस स्कीम। नाउ रिमेंबर गाइज, दिस स्कीम हैज 3 parts। इस स्कीम के कितने पार्ट्स हैं? 3 parts है। पार्ट नंबर 1 इज फॉर द नॉर्थ ईस्ट एंड हिली स्टेट्स, एंड फॉर दैट ₹2,600 crore हैज बीन एलोकेटेड। एंड आउट ऑफ दिस असम, हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड विल गेट ₹400 crore ईच, वाइल द रिमेनिंग स्टेट्स विल गेट ₹200 crore ईच। ओके, सो रिमेंबर फॉर द नॉर्थ ईस्टर्न एंड हिली स्टेट्स ₹2,600 crore हैज बीन एलोकेटेड, एंड आउट ऑफ दिस 2,600 crore असम, हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड विल गेट ₹400 crore ईच, वाइल अदर स्टेट्स विल गेट ₹200 crore ईच। ऑलराइट, नाउ पार्ट टू की बात करें, सो दिस पार्ट ऑफ द स्कीम इज फॉर ऑल द अदर स्टेट्स विच आर नॉट इंक्लूडेड इन द पार्ट वन, एंड अ टोटल अमाउंट ऑफ ₹7,400 crore हैज बीन एलोकेटेड फॉर दी स्टेट्स विच कम अंडर द पार्ट टू ऑफ द स्कीम। एंड रिमेंबर दिस अमाउंट विल बी एलोकेटेड अमंग दी स्टेट्स इन प्रोपोर्शन टू देयर स्टेट टू देयर शेयर ऑफ सेंट्रल टैक्सेज एज पर द अवार्ड ऑफ द 15th फाइनेंस कमीशन। 15th फाइनेंस कमीशन ने जो अवार्ड दिया था एज पर द शेयर ऑफ द सेंट्रल टैक्सेज, उसके प्रोपोर्शनेटली जो ये पैसा है वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा अमंग द स्टेट्स। एंड ऑल्सो द पार्ट थ्री, किसके लिए होगा? दिस इज फॉर मोनिटाइजेशन ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स एंड डिस इन्वेस्टमेंट्स ऑफ द स्टेट पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज। जो स्टेट पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज है उनको डिस इन्वेस्ट करने में जो खर्चा आएगा, या फिर जो इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स ऑलरेडी हैं उनको मोनिटाइज करने में जो खर्चा आएगा, फॉर दैट दिस पार्ट थ्री इज देयर। एंड फॉर दिस पार्ट थ्री ₹5,000 crore हैज बीन एलोकेटेड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। एंड रिमेंबर, स्टेट्स विल रिसीव इंटरेस्ट फ्री 50 इयर्स लोन रेंजिंग फ्रॉम 33% टू 100% ऑफ द अमाउंट रियलाइज्ड बाय द स्टेट्स थ्रू एसेट मोनिटाइजेशन, लिस्टिंग एंड डिस इन्वेस्टमेंट। ओके, जितना उनको एसेट मोनेटाइजेशन से पैसा आएगा या फिर डिसइन्वेस्टमेंट करने से जो पैसा आएगा उसका 33% से लेकर 100% तक का लोन दिया जाएगा फॉर अ पीरियड ऑफ 50 इयर्स अंडर दिस स्कीम। ऑलराइट, सो दिस वाज अबाउट दिस न्यूज, एंड नाउ लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन, व्हिच टाइप ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंस इज दिस? सो गाइज, इट इज एन इंटरेस्ट फ्री लोन फॉर अ पीरियड ऑफ 50 इयर्स। ऑप्शन ए वुड बी द करेक्ट आंसर। एंड नाउ लेट्स मूव अहेड टू क्वेश्चन नंबर 5, विच इज द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे। To improve the lives and livelihoods of the tribal people, TRIFED. TRIFED, remember, it is an organization under the Ministry of Tribal Affairs, which of course TRIFED works for the works towards the uplifting of the lives of the tribals, for the welfare of tribals ये काम करता है। And Mr. Praveer Krishna is the CEO of TRIFED, and also it is headquartered in New Delhi. Alright, so these are some basic information about TRIFED. And TRIFED has entered into an MOU with the Link Fund, which is an organization, and you have to tell ki ye organization kahan pe located hai, it is located where. So let's discuss about this. So TRIFED has entered into an MOU with the Link Fund for a collaborative project. A collaborative project hai dono ka, jiska title hai Sustainable Livelihoods for Tribal Households in India. Sustainable Livelihoods for Tribal Households in India, and iske naam se hi iska jo objective hai wo pata chal jata hai. It is for improving the lives and livelihoods of the tribal people. जो tribal people है, जो tribal population है हमारे देश की, उनकी जिंदगी और उनका जो livelihood है उसको improve करने के लिए this project has been launched. And this MOU guys will work towards to create women-centered infrastructure and innovation and entrepreneurship, tribal development and employment generation by providing support to the tribal for increasing value addition in their produce and products. Basically, जो वुमेन सेंटर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बनाया जाएगा और इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप के टूवर्ड्स काम किया जाएगा। देन ट्राइबल डेवलपमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, उनको सपोर्ट दिया जाएगा ताकि जो उनके प्रोड्यूस और उनके प्रोडक्ट्स हैं उनमें वैल्यू एडिशन किया जा सके। सस्टेनेबल लाइवलीहुड्स एंड वैल्यू एडिशन फॉर इंक्रीज इन इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन थ्रू टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन। ऑफकोर्स टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन के थ्रू एम्प्लॉयमेंट जनरेट की जाएगी, एंड ऑल्सो सस्टेनेबल लाइवलीहुड्स को प्रमोट करते हुए जो उनका
इनकम है उसको भी बढ़ाया जाएगा, प्रोड्यूस एंड क्राफ्ट डाइवर्सिफिकेशन एंड स्किल ट्रेनिंग. नाउ टॉकिंग अबाउट द लिंक फंड, सो गाइस इट इज जेनेवा विच इज इन स्विट्जरलैंड बेस्ड फिलैंथ्रोपिक ऑपरेशनल फाउंडेशन एंड प्रैक्टिशनर लेड फंड विच वर्क्स टुवर्ड्स एलिमिनेशन ऑफ पॉवर्टी एंड मिटिगेटिंग द इफेक्ट्स ऑफ क्लाइमेट चेंज. ये पॉवर्टी और क्लाइमेट चेंज के लिए काम करता है. एंड सीईओ एंड को फाउंडर इज मिस्टर टोनी काम. And remember, it this fund addresses the basic human needs like food and nutritional security, education, women's economic empowerment and large scale infrastructure. So basically, ये poverty को और जो climate change हो रहा है उसको खत्म करने के लिए काम करता है. And it is located in Geneva. Now you must be wondering कि ये इतना अजीब सा question क्यों बनाया है कि एक ऐसा एक MOU है और एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ हुआ है जो कि ज़्यादा फेमस भी नहीं है, तब भी आपने ये पूछा कि वो ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे. तो अगर आपको ज़रा सा भी डाउट है तो आप फेज वन का एनालिसिस दे सकते हैं ऑफ RBI ग्रेड बी एग्जाम. उसमें उन्होंने रेलवे जो बजट था उसमें रेलवे का कैपिटल एक्सपेंडिचर में कितना पैसा एलोकेट हुआ था वो पूछा था. सो इस तरीके के कई क्वेश्चन थे जो कि बहुत डीप जाके RBI ने पूछे थे. सो हमें इसी तरीके से अपनी स्टडीज को अब कैरी फॉरवर्ड करना पड़ेगा. ऑलराइट, सो हेयर गाइस द करेक्ट आंसर इज व्हाट, जेनेवा, ऑप्शन सी जेनेवा इज द करेक्ट आंसर. दिस लिंक फंड इज लोकेटेड इन जेनेवा एंड इन जेनेवा यू विल ऑल्सो फाइंड द हेडक्वार्टर ऑफ WHO, यू विल ऑल्सो फाइंड द हेडक्वार्टर ऑफ ILO एंड WTO का हेडक्वार्टर भी वहीं पे है. वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर भी वहीं है. UNCTAD का भी हेडक्वार्टर वहीं पे है. ऑलराइट, सो देयर आर अ लॉट ऑफ हेडक्वार्टर्स इन जेनेवा व्हिच इज इन स्विट्जरलैंड. And that's it for the session, guys. I hope all the questions are clear. If you have any doubts, you can ask me in the comment section. Thank you so much for watching. आपको ये session कैसे लग रहे हैं? Please comment करके जरूर बताएं. And if you want any improvement in these sessions, kindly comment. Thank you so much for watching. Goodbye, take care and God bless.